दोस्तों इस बेचारे लड़के की माँ की तबीयत बहुत ही खराब होती है और इस लड़के के पास इलाज कराने के लिए बिल्कुल भी पैसे नहीं होते हैं। तो यह लड़का एक पेंटिंग आर्टिस्ट के पास जाता है और बोलता है कि आप जो बोलोगे मैं वो करूंगा। तभी वह पेंटिंग आर्टिस्ट बोलता है कि मुझे रोड पर एक ऐसी पेंटिंग बनाकर दिखाओ जिसे देखकर लोग तो डरने लगे। अगर तुमने ऐसी पेंटिंग बना दी तो तुम्हारी माँ के इलाज के सारे पैसे मैं दूंगा। जिसके बाद यह लड़का रोड पर बहुत खतरनाक पेंटिंग को बनाने लग जाता है। गाइस, अगर आप भी इस लड़के की तरह अपनी माँ से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना। दोस्तों यह लड़का तो सच में बहुत ही डरावनी पेंटिंग बना देता है। उसके बाद पेंटिंग आर्टिस्ट इसकी माँ के इलाज के लिए इसको 10 लाख रुपए दे देता है।